Okay. Good evening to all of you. Good evening, all of you. Good evening. Koi to bolo yaar. Good evening, sir. Am I audible? Yes, sir. Kya meri awaaz aa rahi hai? Yes, no? Yes, sir. Yes, no? Afif, am I audible? Yes, sir. So, bolna. Okay. So, last time, I was just about to hit the ruler and our time had got off. So, mujhe radius of the earth was given, acceleration due to gravity was given, and it was also told that it is close to the earth's surface. We had to find Vc. Vc ka formula, standard formula is square root of capital G into capital M upon small r. But since it is close, small r can be written as capital R. Put gm equal to gr square. So Vc equal to root of gr square upon r is root of gr. G ka value 9.8. Or radius kilometer ko meter mein convert karna nahi bhulne ka. 64 into 10 is to 5. This what I did, 64 ka root 8 bar. 10 is to 5, I am writing as 10 into 10 is to 4. So 9.8 into 10 will become 98. 10 is to 4 ka 2 0 bahar aa gaya, 100 root mein se. 98, I am writing 2 into 49. 800 into 2 into 7 into root 2. So 5600 root 2 when you multiply, you get this as the answer. This is what the last problem I have done. Then I would like, Jitu, are you there? Jitu? Sir. Kya? Achha, so, Afif, read 109, page number, I don't know, 109, padho. Sir, page is 190. Page is 190, okay. Read 109. Yes, sir. Calculate the speed of a satellite in an orbit at a height of 1,000 kilometers from the Earth's surface. Height of 1,000 kilometer above the Earth's surface. Mass of the Earth is given 5.98 into 10 raised to 24 kilogram, and the radius of Earth is given as 6.4 into 10 raised to 6 meter. What is Vc ka formula? Vc ka formula be equal to by root murtaja. Prisha Shetty, tum bologi? Vc ka formula? Sir, under root? Under root capital G into capital M upon small r. That's lovely answer. Can I get smaller? Smaller ka formula be equal to by Vidhi? Vidhi, smaller ka formula ke? Sir, R plus H. R plus H. R is given as 6.4 into 10 raised to 6 meter plus 1000. Ye likh kar sakta hu kya main? No, sir. Is it right or wrong? Is it right or wrong? Sir, wrong. Change it to meter. Converted in meter, the 1000 into 10 raised to 3, and that is 6.4 into 10 raised to 6 plus 1 into 10 raised to 6. यानी कि 7.4 इनटू 10 रेस्ट 6 मीटर एंड दिस इज व्हाट आई सब्स्टिट्यूटेड दिस बहुत आसान प्रॉब्लम है बेस्ड ऑन जस्ट फॉर्मूले अच्छा कैपिटल जी का वैल्यू भी दिया हुआ है यहां पे मैं ये डेटा मैंने 6.67 इनटू 10 रेस्ट -11 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर 6.67 into 10 raised to minus 11. This is capital G, capital 5.98 into 10 raised to plus 24 upon chota R 7.4 into 10 raised to 6 and upper minus 6. Very simply for this, you will get the answer. Answer is 7.34.
into 10 to 3 meter per second. You must know the formula. Formula is the key to success. Formula is the key to success. ये कॉपी कर लिया आपने सभी ने. वैष्णवी आर यू देयर? वैष्णवी यस सर. ओके टेल मी व्हाई यू डिड नॉट अटेंड बायो लेक्चर टुडे. वैष्णवी वैष्णवी व्हाई यू आर नॉट इन बायो लेक्चर? Sir, net was not working properly. Okay. Afif, read karo. The critical velocity of a satellite revolving around the Earth is 10 kilometers per second at a height where GH is equals to 8 meter per second square. Calculate the height of the satellite from the surface of the Earth. Capital R. ये मैंने लिख दिया डेटा. ये मैंने लिख दिया डेटा. ओके मेरी बात सुनो. हमको क्रिटिकल वेलोसिटी का वैल्यू दिया है, जीएच का वैल्यू दिया है, कैपिटल आर दिया है, एंड वी विल फाइंड एच. फॉरगेट अबाउट एवरीथिंग. आई वुड लाइक टू नो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर क्रिटिकल वेलोसिटी. उष्णा उष्णा नहीं अस्का अस्का फॉर द फर्स्ट टाइम. What is the formula for critical velocity? Aska? Aska? Aska is there or no? Okay. Ushna? Yes, sir. Bol, which is the formula? Under root capital G capital M upon small r. No, कोई मुझे बताएगा जीएम नहीं दिया है तो पुट जीएम एज व्हाट. एनीवन हु कैन टेल मी पुट जीएम इन दिस प्रॉब्लम एज व्हाट. जीएम नहीं दिया स्मॉल जी एंड कैपिटल आर स्क्वायर. दैट्स वेरी बैड आंसर. और कोई आंसर? बिकॉज़ स्मॉल जी भी नहीं दिया. स्मॉल जी नहीं दिया उतना. स्मॉल एच इनटू स्मॉल आर स्क्वायर. दैट्स राइट. दैट्स द बेस्ट आंसर. दैट्स द बेस्ट आंसर. हु वाज दैट? उष्णा ओनली. और किसका आंसर था? वैष्णवी आई गेस. वैष्णवी वंडर. अरे वैष्णवी ने दिया है आंसर. नो सर विधि. हो विधि. विधि माय गॉड. अदरवाइज वैष्णवी वुड हैव बीन एक्सेलेंट स्टूडेंट. विधि यू आर टू गुड. विधि जीएच आर स्क्वायर अपॉन आर. सो देयरफॉर वी सी इक्वल टू रूट ऑफ GH into chota R. Now, हमको H चाहिए. H इन R के अंदर फंसा हुआ है और R root के अंदर फंसा हुआ है तो we square both the sides. So we get VC square equal to GH into chota R. Therefore, what is chota R? VC square upon GH. VC square यानी what should I do? Anybody can tell me? 10 किलोमीटर पर सेकंड चलेगा 10 स्क्वायर चलेगा कि नहीं? विच इज 10 तो विच इज स्क्वायर इज 10 स्क्वायर. विल दिस डू और नो? चलेगा कि नहीं? भार्गेश. ओ भार्गेश यस ये चलेगा 10 स्क्वायर. विच इज 10 विच इज स्क्वायर इज 100 यानी 10 स्क्वायर. हुसैन दागिना
हुसैन दागिना यस नो सर किलोमीटर को मीटर पर सेकंड चेंज कर रहा है हां तो मुझे बताएगा कोई 1 किलोमीटर पर सेकंड हाउ मेनी मीटर पर सेकंड कौन बताएगा 1000 मीटर पर सेकंड दैट्स राइट आंसर क्योंकि सेकंड जो है ये खाली किलोमीटर को मीटर करना है और 10^3 व्हाटएवर सूट्स यू ये कहीं लिख के रखो टॉप पे एंड दैट इज इक्वल टू 10 × 10^3 मीटर पर सेकंड एंड दैट इज इक्वल टू 10^4 मीटर पर सेकंड एंड दिस विल बी 10^8 एंड जी एच इज 8 सो दिस इज नथिंग बट 10 × 10^7 अपॉन 8 दैट इज 2 × 4 = 2 × 5 = 10 1.25 × 10^7 meter per second or that is equal to 12.5 × 10^6 oh sorry meter therefore r plus h therefore h equal to −6.4 × 10^6 10^6 लिया कॉमन 12.5 − 6.4 और दैट इज इक्वल टू 6.1 × 10^6 मीटर ये आंसर है हाइट का और इसको ऑफ स्टाइल में मार रहे हैं तो 6100 किलोमीटर एक बार मैं रूलर मारता हूं डोंट वरी अबाउट दिस एक बार रूलर हौले हौले धीरे धीरे रूलर मारूंगा इट विल बिकम क्लियर टू ऑल ऑफ यू अश्का आर यू देयर और नो अश्का अरे उष्णा अश्का है कि नहीं उष्णा यस सर चेक मेरे ख्याल से नहीं लग रही क्योंकि आंसर भी नहीं दे रही नो सर शी इज नॉट देयर एक फोन मारोगी ऐसे तो क्लास बंक करेगी तो कोई फायदा नहीं है क्लासेस ज्वाइन करने का सर शी मस्ट हैव फॉरगॉट आई विल कॉल हर एक बार मैं रूलर मार रहा हूं सभी लोग ध्यान से देखें कॉपी मार लिया माज माज शेख कॉपी मारा चलो देखो यस सर वी वर गिवन क्रिटिकल वेलोसिटी इज 10 किलोमीटर पर सेकंड 1 किलोमीटर पर सेकंड इज 1000 मीटर पर सेकंड यानी कि 10^3 मीटर पर सेकंड So 10 kilometer per second is 10 × 10^3, yani 10^4 meter per second. GH is 8. R ka value diya hua hai. H humko dhoondna hai kitni unchai pe. So VC ka standard formula yaad rakho root of GM upon R. Lekin pehla problem hai GH diya hai, G nahi diya hai. So put GM as GH into chota R square. So GM ke badle if I write GH into chota R square upon R, to VC will be root of GH into chota R. Squaring both the sides. So VC square will be GH into R. R will be VC square upon GH. VC is 10^4. So VC square will be 10^8. GH is 8. So 8. I have written 10^8. Small r is R plus H. 10 × 10^7 upon 8. 10 upon 8 is same as 5 upon 4. 5 upon 4 is 1.25. 10^7. R plus H means 12.5. 10 yahan se kam kar diya. 12.5 × 10^6. H will be 12.5 × 10^6 minus capital R, 6.4 × 10^6. ये subtract किया मैंने इस तरह से allowed है board में you, in the exam you can write like this subtraction के time पे and that is 6.1 that is 6100 kilometer. I hope that's clear. All right. अच्छा कभी भी मुझे एक बात बताओ
अगर डेंसिटी की बात चलती है प्रॉब्लम्स में, आज तक हमने डेंसिटी के जब चक्कर में हमने क्या कौन सा स्टेप किया? Who can tell me? जी तो जब भी डेंसिटी आता है तुम क्या करते हैं? डेंसिटी इक्वल टू व्हाट अपॉन व्हाट एंड देन व्हाट क्या करते हैं? जी तो या डेंसिटीज मास इनटू वॉल्यूम? नो, मास अपॉन वॉल्यूम क्या करते हो यार? मास अपॉन वॉल्यूम, देयरफॉर मास इक्वल टू डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। और वॉल्यूम के बदले क्या लिखते हैं? वॉल्यूम के बदले क्या लिखते हैं? एल क्यूब। वेरी बैड आंसर। अर्थ इज अ सॉलिड स्फीयर, तो वॉल्यूम के बदले क्या लिखते हैं? सर 4/3 pi r³। दैट्स राइट। स्मॉलर क्यूब और कैपिटल आर क्यूब? सर स्मॉलर। वेरी बैड आंसर सर, कैपिटल। कैपिटल रेडियस ऑफ अर्थ का क्यूब करना है ना, ये हमेशा ध्यान में रखो। All right, अगला प्रॉब्लम इज बेस्ड ऑन दिस नंबर 111. सर आस्क इज आउट। हाँ बोल, प्लीज प्लीज टेल मी। यस शी इज आउट, शी सेड। अच्छा शी इज आउट, ओके। I said I'm asking a doubt. No, yes. Sir. No problem. Krishna, jara read karo na 111. Yes, sir. Krishna. Sir, from the target. Yes. अरे तो क्या अब तक वही कर रहे थे ना? चलो अफीप read करो तब तक। Krishna ढूंढती है। अफीप. An artificial satellite revolves around a planet in a circular orbit close to its surface. Obtain the formula for period of the satellite in terms of density and radius of the planet. Page number 190. Page number. एक लाइन बोलती हो कि सैटेलाइट इज रिवॉल्विंग वेरी क्लोज टू द अर्थ सरफेस, और हमको ढूंढना है पीरियड इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी एंड रेडियस। इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी एंड रेडियस आई वुड लाइक टू आस्क ओम मिस्त्री, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर टू फॉर्मूला फॉर पीरियड आई टोल्ड यू टू लर्न बाय हार्ट, पी इक्वल टू ओम मिस्त्री? यस सर बोल, पी का फॉर्मूला जो दो फॉर्मूले दिए थे ऐसा फॉर्मूला। चलो हिंट भी दे दिया मैंने, इधर कुछ आते हैं और इधर। चल अभी ओ मिस्ट्री, आई डोंट लाइक कोनन कुरैशी। टी इक्वल्स टू सर, टी इक्वल्स टू 2 पाई अंडर द स्क्वायर रूट इन द ब्रैकेट बिगर प्लस एच 3 आर प्लस एच क्यूब अपॉन जी एम। 2 pi root of small r cube upon capital G into capital M. और एक और फॉर्मूला था, क्या था वो? Who can tell me? Conan, do you know first formula इसके पहले था? Conan? हाँ सर। क्या था? मैं बोलो? हाँ बोलो। So 2 pi small r upon critical velocity. That's lovely answer. Very good. I like it, Jitu. You are my favorite. अच्छा मुझे एक बात बताओ, हमको BC नहीं, हमको ये दोनों को कनेक्ट करना है आपकी बात। क्यों? क्योंकि BC के बारे में बात ही नहीं किया है। और मुझे एक बात बताओ, since satellite close है, since satellite revolves close, what can I write? Mass. Therefore क्या लिखूं? Revolves close. Therefore क्या लिखूं? Mass shape. प्रिशा शेट्टी, क्या लिखूं स्मॉल आर के बदले? बिकॉज इट इज रिवॉल्विंग क्लोज। कोनन, स्मॉल आर के बदले क्या लिखूं? रिवॉल्विंग क्लोज है तो कैपिटल कैपिटल कैपिटल
कैपिटल एच इज ऑल ऑफ एग्री अरे कैपिटल आर प्लस एच नो सर स्मॉल आर इक्वल टू कैपिटल आर ओके देयरफॉर डी इक्वल टू 2 पाई रूट ऑफ कैपिटल आर क्यूब अपॉन जी इक्वेशन नंबर 1 ऑल्सो mass equal to density into volume. Therefore, mass equal to density into 4 upon 3 pi capital R cube. Equation number 2. Yeah, abhi abhi bataya maine aapko. Substitute 2 in 1. And therefore, equal to 2 pi root of r cube upon g rho 4 upon 3 pi r cube cancel aur ye 3 upar chale jayega there is 2 pi into root of 3 upon 4 pi 0 but this 4 and 2 can be cancelled This 4 and 2. क्योंकि root of 4 is 2. Root of 4 is 2. Then ये pi को अंदर ले जाएंगे तो pi square हो जाएगा root के अंदर. So this will become root of 3 pi square upon pi 0 or that is root of 3 pi upon g. मतलब period does not depend upon the radius if it is revolved close to the earth surface. period is independent no bole the radius mein din nikalo t does not depend on r when it revolves close Close to Earth. मैं एक बार रूलर मारूं मुर्तजा ओ मुर्तजा ओके एक वक्त मारी दो जो ऑल ऑफ यू फर्स्ट कॉपी दिस डाउन देन आई विल एक्सप्लेन यू वेरी सिंपल एंड वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम दिस इज हाँ टॉपिक क्लियर सभी ने तो फिर मैं एक्सप्लेन करना चालू करूं बोलो प्यारे बच्चों आलोक हैव यू कॉपी आलोक गुप्ता लिख रहा हूँ सर लिख रहा हूँ कॉपी कर लिया होगा तो मैं स्टार्ट करता हूँ एक्सप्लेन करना रूलर मारना चालू करता हूँ रोशनी हैव यू कॉपीड रोशनी यस सर ओके देखो एक्सप्लेन करता हूँ मैं देखो हमको बोला डेटा में कि भाई सबका सैटेलाइट वेरी क्लोज टू अर्थ रिवॉल्व कर रहा है और हमको बोला भाई पीरियड का फॉर्मूला इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी रेडियस निकाल के बताइए दैट इज व्हाट इज द प्रॉब्लम
बिफोर स्टार्टिंग द प्रॉब्लम आई ऑलरेडी टोल्ड यू कभी भी डेंसिटी की बात चले तो डेंसिटी इज मास अपॉन वॉल्यूम. मास इज डेंसिटी इनटू वॉल्यूम. वॉल्यूम अर्थ इज द सॉलिड स्फीयर ऑफ रेडियस कैपिटल आर. तो वॉल्यूम विल बी 4 अपॉन 3 पाई कैपिटल आर क्यूब. नाउ वी नो टी का फार्मूला 2 पाई अपॉन वीसी बट दिस इज नॉट रिक्वायर्ड बिकॉज़ वीसी के बारे में कुछ बात नहीं. 2 पाई स्क्वायर रूट ऑफ छोटा आर क्यूब अपॉन जीएम. Since satellite revolves close, therefore छोटे r के बदले लिखा बड़ा r. T will be 2 pi root of बड़ा r cube upon g. Equation number one. Mass हमको density के रूप में चाहिए तो mass is density into volume. Mass is density into 4 upon 3 pi r cube. Equation two. इधर m के बदले ये वाला m डालना है मेरे को तो equation two substituting one. मतलब इस m के बदले I write down this. So 2 pi root of r cube upon g और capital M के बदले मैंने लिखा rho into 4 upon 3 pi बड़ो r cube. बड़ो आर क्यूब गेट्स कैंसिल. ये 3 आएगा ऊपर 3 अपॉन रूट ऑफ 4 पाई 0. फिर रूट ऑफ 4 और ये 2 विल गेट कैंसिल बिकॉज़ रूट ऑफ 1 स्टिल. देन पाई को मैं अंदर ले गया तो इट विल बिकम पाई स्क्वायर अपॉन पाई 0. सो दैट इज 3 पाई अपॉन 0 इज द आंसर. एंड यू कैन सी इसके अंदर r नहीं आता मतलब p डज नॉट डिपेंड ऑन कैपिटल r. एक बार और रिपीट करूं कि क्लियर है. बोलो बच्चों इज दिस क्लियर और नॉट क्लियर. ओके 113 पढ़ो 113 113 अफीफ तुम्हारे पास बुक खुली है बराबर पढ़ो 113 अ सैटेलाइट ऑर्बिट्स अराउंड द अर्थ एट अ इक्वल हाइट टू आर ऑफ द अर्थ फाइंड इट्स पीरियड h equal to r and we have to find bada t aur kya diya hai r diya hai aur g aur diya hai r diya hai 6.4 6.4 into 10 raised to 6 meter and g diya hai 9.8 meter per second square. सबसे पहले मुझे बताओ x दिया तो छोटा r क्या होगा. छोटा r का फॉर्मूला व्हाट इज छोटा r r plus h. h कितना दिया है h is given to be r so that means छोटा r is 2r. छोटा r is 2r. अब हमको चाहिए पीरियड का फॉर्मूला कैपिटल t का फॉर्मूला. कैपिटल t का फॉर्मूला मुझे बताएगा बताएगी से रोशनी. रोशनी टी का फॉर्मूला वीसी वीसी नहीं है इसमें तो टी का डायरेक्ट फॉर्मूला कौन सा है विदाउट वीसी वाला. रोशनी रोशनी चौरसिया अरे गायब. ओके पानी पीने जीतू तुम बोलो. उसका नेट नहीं चल रहा है सही से. अच्छा कौन है तू भी बता दो. चलो तुम्हारा नेट तो चल रहा है. 2 पाई कौन है कुरेशी क्या बोलूं सर. पीरियड का फॉर्मूला बोलो और क्या बोलो. नहीं आता है मैं बोलूं क्या है सर. 2 पाई आर 2 पाई आर कोनेन ऐसे नहीं चलेगा ये जिंदगी. अरे 2 पाई आर. अरे 2 पाई आर बोल तो रही हूं. हां तो देख रहा हूं ना ऐसे थोड़ी होता है. 2 पाई आर 2 पाई आर पीरियड का फार्मूला. जीतू तुम बोलो. सो 2 पाई आर अपॉन अंडर रूट कैपिटल जी इनटू कैपिटल एम अपॉन स्मॉल आर. बैड आंसर. मुझे ये आंसर चाहिए और ओनली मुझे बताऊं विधि और अफीफ के सिवा कोई नहीं बताएगा. चलो विधि और अफीफ को छोड़ के बताओ. सर कहने गेम सर सर रूट टू स्मॉल आर सर अंडर रूट जी अपॉन कैपिटल एम सर आर क्यूब अपॉन जी एम. अरे भाई अभी है ना एक बार ध्यान रखो अब पीरियड का फॉर्मूला पूछा ना तो यही फॉर्मूला दे. कौन है इसको बोल के बता. कौन है बोल के बता देख देख के. 2 pi under root small r cube upon capital g capital m. ये आंसर चाहिए मेरे को.
टू पाई आर बोला ना, मैंने टू पाई आर बोला ना, वो टू पाई आर फॉर्मूला है क्या पीरियड का? ओके नाउ फिर भी वन थिंग, जीएम नहीं दिया इस बार, जीएम नहीं दिया, व्हाट शुड आई डू? जी ऑफ कैपिटल एम दिया, व्हाट शुड आई डू इन दिस इक्वेशन? क्या किया जाए? ऐसा क्या करूं कि मुझे डेटा मैच हो जाए अपना गिवन थिंग? पुट व्हाट इन एज व्हाट? तो जीएम इक्वल टू स्मॉल जी कैपिटल आर स्क्वायर। बहुत अच्छे बच्चे, चलो मुझे आंसर दो वापस। कोनन, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर पीरियड? कोनन कुरेशी, 2 बाय अंडर रूट आर क्यूब अपॉन कैपिटल जी कैपिटल एम। आर यानी कैपिटल आर क्यूब या क्या? स्मॉल आर क्यूब। तो बोलो ना, इसको दिख रहा है तो बोलो ना। माज, क्रिटिकल वेलोसिटी का फॉर्मूला बोल। माज सर, रूट कैपिटल जी कैपिटल एम अपॉन स्मॉल आर। और पीरियड का फॉर्मूला बोल। सर 2 पाई रूट स्मॉल आर क्यूब अपॉन कैपिटल जी कैपिटल एम। लवली, ग्रेट आंसर। सो देयरफॉर व्हाट इज टी इक्वल टू? 2 पाई रूट ऑफ आर क्यूब अपॉन जी एम के बदले जी कैपिटल आर स्क्वायर। बट व्हाट इज आर? आर 2 आर है, तो टेल मी व्हाट शुड आई राइट? दैट इज इक्वल टू 2 पाई रूट ऑफ छोटा आर क्यूब के बदले क्या लिखूं? एनीबॉडी, छोटा आर क्यूब के बदले क्या लिखूं? चलो यहां पे कर, अभी क्या लिखूं यहां पे? 8 आर क्यूब अपॉन जी कैपिटल आर स्क्वायर, सो दैट इज 2 पाई रूट ऑफ 8 इंटू कैपिटल आर अपॉन छोटा सा जी, एंड दैट इज इक्वल टू 2 इंटू 3.14 रूट ऑफ 8 इंटू बड़ा आर कितना है? 6.4 इंटू 10^6 अपॉन जी कितना है? 9.8। और इसको सिंपलीफाई करोगे यू विल गेट आंसर। तुम्हें बहुत सता रहे हो, मुझे फॉर्मूला देने में बहुत सता रहे हो, अभी धीरे धीरे फॉर्मूले आने लगे, अदरवाइज यू आर मेकिंग ऑल द एफर्ट सर को परेशान किया जाए। एक बात ध्यान रखो, तुम लोगों के हेल्प के सिवा आई कैन नॉट विन। मुझे अगर जीतना है तो तुमको कम से कम फॉर्मूले तो देने ही होंगे। एक बार रूलर मार दूं, यस सर, एक बार रूलर आपके सामने देखो, ये रहा, हमको बोला था भाई एक सैटेलाइट है जो कि एट ए हाइट इक्वल टू रेडियस ऑफ अर्थ पे रिवॉल्व कर रही है, रेडियस ऑफ अर्थ की वैल्यू जी की वैल्यू दिया, हमको बोला पीरियड क्या होगा, तो सबसे पहले मैं स्मॉलर लिखा आर प्लस एच, एच कितना दिया है आर, तो आर प्लस आर इक्वल टू आर, ठीक है फॉर्मूला सभी को याद है, 2 पाई रूट ऑफ छोटा आर क्यूब अपॉन बड़ा जी बड़ा है। नाउ मैंने देखा कि प्रॉब्लम में जीएम नहीं दिया है, जी आर आर दिया है, तो आई सब्स्टिट्यूट जीएम एज जी आर स्क्वायर, तो 2 पाई रूट ऑफ स्मॉल आर के बदले मैंने 2 आर लिखा, 2 आर का क्यूब जीएम के बदले जी आर स्क्वायर लिखा, 2 पाई रूट ऑफ 2 क्यूब इज 8 आर क्यूब अपॉन जी आर स्क्वायर, आर क्यूब अपॉन आर स्क्वायर में भी आर अपॉन जी, तो 2 इंटू पाई रूट 8 इंटू कैपिटल आर 6.4 into 10^6 is 9.8. इसको जब हम सिंपलीफाई करेंगे तो आंसर आएगा ये रहा आपके सामने, और पीरियड है तो टाइम हैज टू बी सेकंड। ओके इसके बाद नंबर 114 कैलकुलेट द हाइट ऑफ द कम्युनिकेशन सैटेलाइट। हाइट ऑफ कम्युनिकेशन सैटेलाइट, और क्या क्या दिया है बेटा? सर गिवन कैपिटल जी इज इक्वल टू 6. कम्युनिकेशन सैटेलाइट कैपिटल जी कैपिटल एम कैपिटल आर की वैल्यू 6.67 इंटू 10^-11 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर एंड मास ऑफ द अर्थ 6 × 10^24 केजी। और यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट यही करता हूँ, कभी भी किलोमीटर दिया हुआ ना और ये सब बाकी में, तो राइट दिस इज 6.4
किलोमीटर लिखो है मतलब चांसेस ऑफ मिस्टेक विल नॉट हैपन. ओके ठीक है, फॉर्मूला क्या लिखो? हाइट कैलकुलेट द हाइट ऑफ कम्युनिकेशन. ठीक है, फॉर्मूला मुझे कौन बताएगा? मुझे अब की बार बहुत दिनों से पूछा नहीं है किसको, हुसैन दागी ना. ठीक है, फॉर्मूला बोल, पीरियड का फॉर्मूला. हुसैन अनम्यूट योरसेल्फ. भाग्य, हाँ हाँ बोल. ठीक है, फॉर्मूला बोल. सब ठीक है, ठीक है, ठीक है. तो टू पाई है अंडर रूट या आर क्यू विच आर स्मॉल आर स्मॉल हाँ अपॉन स्मॉल आर क्यूब अपॉन जीएम जीएम बोल जी स्मॉल एम स्मॉल जी स्मॉल एम. लवली आंसर. टेल मी ऑल ऑफ यू एग्री स्मॉल जी स्मॉल एम कैपिटल जी कैपिटल एम. अरे क्या कर रहा है यार हुसैन दागीना. ओ हुसैन दागीना स्मॉल जी स्मॉल एम कहाँ है? नहीं सर कैपिटल. अच्छा एनीबडी कैन टेल मी एक डेटा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है. आई शुड राइट दैट एज अ फर्स्ट डेटा फॉर अ हु कैन टेल मी फॉर अ कम्युनिकेशन सैटेलाइट. एक डेटा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है जो कि हम लोगों को वर्ड से पता चलता है कम्युनिकेशन सैटेलाइट. हु विल टेल मी दैट? क्या लिखूं? एनीवन एनीवन. कल बताया था मैंने, कल ज्यादा दिन नहीं हुए. यस्टरडे ओनली आई टोल्ड यू. कोई बताएगा मुझे? बोलो बोलो. कम्युनिकेशन लेकिन तुम लोग गजनी वाले हो ना? गजनी वाले सर हम लोग, आपको पता है, आपको पता है रोज रोज आप बोलते हैं हमको, ऐसा क्यों करते सर? वी आर इंस्पायर्ड बाय गजनी. R³ = 86,487 × 10⁻²⁶.67 × 10⁻²⁴.4 × 3.14² and therefore chota r equal to this whole raised to 1/3. This will be 6 × 6.67 × 86,400 square. ये खाली calculation बहुत गंदा रहेगा, this you have to do. Cube root raised to power 1/3. और छोटे आर का आंसर आएगा 42.31 × 10⁶. एच का आंसर आएगा